हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल आप सब लोगों का। तो आज की हमारी जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है मैकबुक के। अगर आप लोग कीबोर्ड यूज़ करते हैं, मतलब उसके अंदर चैटिंग करते हैं, आप लोग इंग्लिश का ही लिखते हैं, तो हिंदी का ऑप्शन नहीं आता। अगर आप किसी को मतलब चैट करने, किसी मैसेज लिखना है जिसके अंदर हिंदी में लिखना चाह रहे हैं लेकिन आपको मिल नहीं पाता हिंदी वाला ऑप्शन, तो आप क्या करें। अगर आप लोग ऐप स्टोर पर सर्च करते हैं तो आप लोग देखा होगा कि बहुत से ऐप दिखा देता है, लेकिन उसके अंदर एक चीज़ मांगता है। जैसे आप कुछ भी सर्च करते हो कटोरा लेकर सामने आ जाता है, तो उसका इलाज क्या है, मतलब फ्री में कैसे कर सकते हैं आप बिना किसी चीज़ के। अगर आप लोग फ्री में कीबोर्ड यूज़ करना है हिंदी वाला, तो आपको क्या करना है, सिर्फ एक 10 सेकंड में काम है मैक्सिमम। सिर्फ फ्री ट्रिक है, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको मैकबुक ओपन करना है और चलना है सिस्टम प्रेफरेंस के ऊपर। चलो पहुँच जाओ। सबसे पहले आपको आ जाना है यहाँ पे सिस्टम प्रेफरेंस पे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको देखेगा कीबोर्ड। जैसे आप कीबोर्ड पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखा रहा है इनपुट सोर्स, और जैसे आप नीचे जाते हैं यहाँ पे प्लस का ऑप्शन दिख रहा होगा, आप इस पर टैप करते हैं तो आपको इतनी सारी लैंग्वेज का ऑप्शन देता है। तो आपने अपनी जो भी लैंग्वेज चाहिए वो आप ढूंढ देना कि हिंदी, जर्मन, जैसी भी आपको चाहिए, चाइनीज़ चाहिए, कोई सी भी चीज़, जैसे कि हम हिंदी पे ले लेते हैं, हमने किया और ये सारे ऑप्शन आ गए। तो अपने हिसाब से आप देख लीजिए आपको कौन सी चाहिए। एक तो ये वाला है कि शब्दों के अंदर ही आ जाएगा, आर कर रहे हो गया, ऐसे भी पे वह हो जाएगा, बै पे भी ऐसा चाहिए, या फिर हिंदी लिखनी है पूरी ए हुई वाला। ये सबसे बेस्ट नीचे वाला जो ये है। जैसे आप इस पर क्या फ़ायदा होगा, जैसे आप चैट करते हैं ना फ़ोन के अंदर वर्क करते हैं, वैसे ही काम करेगा ये। लेकिन इसे यूज़ कैसे करना है, जैसे आप किसी भी कहीं पे भी जाते हैं, जैसे कि हमने गए ऐप स्टोर पे या फिर कोई आप अपने हिसाब से कर लीजिए। जैसे हम यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे, देवाई वाई आ रहा है। जैसे आप यहाँ पे इस ऊपर देखेंगे यहाँ पे फ्लैग का ऑप्शन आ रहा है। जैसे आप इस फ्लैग पर दबाते हैं तो यहाँ पे हिंदी का ऑप्शन आ गया, ये आ गया हिंदी का। आप जैसे भी आप कुछ भी चैट करते हैं, जैसे कि हमने लिखा राम, RAM, तो आ गया ना, ऊपर लिखा हुआ राम। जैसे आप एक दबा देंगे तो राम लिखा हुआ आ गया। अगर आप चाहते हैं कि बार बार ऑप्शन ये है अमेरिका का फ्लैग ना देखिए, हम डायरेक्ट ही कर ले, शॉर्टकट हो गई, तो उसका ऑप्शन भी है। तो आपने यहाँ पे जाना है, इस पर टैप करना है और ये यहाँ पे कर देना है। और इस जो मेन्यू बार हम दिखा रहे हैं ना, अरे भाई फोकस कर ले, ये ऊपर वाला ऑप्शन बेनिफिट मैंने बार इसको ऑप्शन कर देना है, ऑफ कर देना है, और इसे नीचे वाले को भी ऑन कर देना है। उसके बाद फिर आपने ऐप स्टोर पे जाना है और फिर से सर्च करना है। जैसे आप लिखिए यहाँ पे RAM जो है, जैसे आपको चेंज करना है तो कैप्स लॉक दबा देना है बस। जैसे मान लीजिए आपने हिंदी इंग्लिश में लिख दिया RAM आ गए। अगर आपको हिंदी में चाहिए तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, केवल कैप्स लॉक दबाना एक बार, ये आ गया हिंदी का ऑप्शन आ जाएगा। कैप्स लॉक दब गया, जैसे ही आप कुछ करते हैं RAM, ये हिंदी का ऑप्शन आ गया। आप लोग फिर बोलोगे हम कैप्स लॉक कैसे यूज़ करेंगे, तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, 1 से 2 सेकंड के लिए दबा के रखना है, ये हो जाएगा। जैसे हटाना एक बार दबा देना है। जैसे मान लें कुछ भी लिख दिया, ये हिंदी का आ रहा है, आ गया, डिलीट करना है। अपने चाहिए कि ना, हमने तो इंग्लिश चाहिए, कैप्स लॉक एक बार दबाओ, कुछ भी टाइप करो इंग्लिश। अगर हिंदी चाहिए तो एक बार कैप्स लॉक दबाओ, कुछ भी कर दो, ये आ गया हिंदी। नहीं चाहना, नहीं चाहिए, हटा दो। अपने अनुसार कुछ भी कर सकते हैं। अगर आप लोग कुछ भी मतलब ऐप स्टोर से डाउनलोड करते तो पैसे लेते हैं, यहाँ पे तो हम फ्री है कर सकते हैं। आप लोग थोड़ी बहुत सेटिंग करनी पड़ती, मिल जाता है सब कुछ। तो अगर आप लोग क्या होता है ना कि बल्कि चैट कर रहे होते हैं तो सॉरी, किसी चैट कर रहे होते हैं लेकिन इंग्लिश में कर लेते मज़ा नहीं आता। जैसे बेस्ट फ्रेंड से बात करते हैं तो उसे गाली ना दे, वो भी हिंदी में गाली देने का मज़ा ही कुछ और होता है, वही होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। इसी टाइप की वीडियो देखने के लिए चैनल जल्दी जल्दी जुड़ जाओ, सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।